There's some problem. All right. जैसे कि आप सब ने ये कहानी सुनी होगी with regard to the story. So, sir, I'd like to know your thoughts about the story. Hi, good evening, everyone. सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा कि मुझे इतनी खुशी है कि आज मुझे यहाँ पर बुलाया गया है कि मैं इन दो सितारों को अपनी आँखों से देख सकूँ. जो काम इन्होंने किया है, जिस विलेज से वो आते हैं, बनवारी तोला जो है वहाँ पर, जो इन्होंने किया है, जो उनके फादर ने किया है, जो बाकी जो वहाँ के विलेजर्स हैं, मर्द औरतें सारे जो मिलकर उन्होंने एक एग्जाम्पल सेट किया है कि कोई भी काम ऐसा नहीं होता कि लड़का कर सकता है या लड़की कर सकती है. हुनर की बात होती है, और अगर आप में हुनर है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर आप लड़की हो या लड़का हो. और ये इन दोनों लड़कियों ने बहुत अच्छी तरीके से साबित किया है, तो बहुत बहुत मुबारक हो आपको. और मैं आपको बहुत, मतलब तहे दिल से शुक्रिया कहता हूँ कि आप एक इंस्पिरेशन है बहुत सी ऐसी फैमिलीज़ के लिए, लड़कियों के लिए, जो जब ये फिल्म देखेंगे. जैसे मुझे बहुत ही एक इमोशनल फीलिंग आई जब मैंने आपकी कहानी देखी. मुझे बिल्कुल ये यकीन है कि बाकी लोगों को भी ऐसी ही फीलिंग आएगी, और ऐसी मतलब वो सोचेंगे कि हाँ बिल्कुल, जाहिर बात है कि जैसे वो कहते हैं कि वो जो क्या उस तरह को नहीं पता है कि वो लड़का का हाथ है लड़की का हाथ है, तो इसी तरह से आई एम वेरी वेरी प्राउड टू बी सिटिंग हियर नेक्स्ट टू देम टुडे. Well, I think Gillette is doing wonders in breaking through many different glass ceilings, breaking through gender stereotypes, as you say, and it is important. I mean, it's always seen as a very masculine brand, you know. So for them to be thinking out of the box, to be thinking about contemporary values, thinking about what the future of society should be like, what people should be feeling emotionally about each other, men, women, it's very, very important that they're setting an example and they're taking a lead in this. And when you have a brand that is so defined as masculine, you know, when they take this step to say that we need to think about, it's not just about the best a man can get, but the best a man can be, you know, that is, it's a subtle change, but it means so much, you know. So I congratulate them, and again, and as I'm proud to be sitting here next to these two wonderful ladies, I'm also very, very proud to be associated with Gillette to spread this message that they have started. Firstly, thank you so much for sharing that wonderful thought over there. I'm now going to come to Hakim Alam sir. We have Alam sir right over here, jo ke India ke top stylist hai, hair stylist hai. Sir, aap yahan pe maujood hai. Hum aapke is salon mein maujood hai. So firstly, I'd like to thank you for hosting all of us here. How does it feel to have these two girls all the way from UP? We're talking about barber shop by girls in UP, sir. How would you want to share your thoughts related to this? I think so. What these girls have achieved is the unthinkable. It's a testimonial to the courage and grit what they possess. It's, you know, I really salute you, both of you. Aap dono ko bahut bada salute hai to run a barber shop in small UP village, which is Banwari Tola. And I'm really happy and really glad and honored to share the stage with both of you. Hame bahut khushi ho rahi hai aap dono ke saath stage share karne ke liye, Farhan sir ko, mujhe, hum sabko. In fact, jo yahan par jitne log bhi hain, जो हम सबको आज शूट कर रहे हैं और हमसे बातें कर रहे हैं, उनको भी बहुत प्राउड फील हो रहा होगा. क्योंकि जिस तरह से फरहान सर ने कहा कि ब्लेड को नहीं पता कि वो लड़का है या लड़की है, तो ये बहुत चीज़ मायने रखता है. जब क्योंकि ब्लेड से किसी की जान भी जा सकती है और किसी को आप खूबसूरत भी बना सकते हो. जैसे अभी कितने क्लीन शेव और हैंडसम लग रहे हैं फरहान सर. सो ये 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 एक ब्लेड की कला है. तो ये बहुत, हम भी हैंडसम लग रहे हैं, तो जो क्लीन शेव रहते हैं वो हैंडसम ही होते हैं. ठीक, तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है. और जिस तरह से आपने अपने गांव का नाम रोशन किया है, और जिस तरह से आपने एक जेंडर को, मतलब लोग समझते हैं कि लड़कियां ये काम नहीं कर सकती हैं, वो आपने एक सबका स्टीरियोटाइप चेंज किया है. और जो बच्चे हैं, बच्चे जो देखते हैं वही सीखते हैं. एम आई राइट? जो बच्चे देखते हैं वही सीखते हैं. जो मेरा छोटा बच्चा है वो भी मुझे जब देखता है बाल करते हो, तो वो भी घर में जाके जो मेरी मैनिक्विन है उनके बाल बनाता है. तो उसी तरीके से आपको देख के इस देश की जो लड़कियां हैं, जो जनरेशन है, उनका सोच विचार चेंज होगा. वो भी इस चीज़ को अपने हाथ में लेंगी, उस तरह को हाथ में लेंगी, ब्लेड को हाथ में लेंगी और अपना करियर बनाएंगी. तो वी आर वेरी प्राउड ऑफ यू. वेरी वेरी ब्यूटिफुली सेड देयर. एंड इनकी जो स्टोरी है,
ad ke taur par Gillette has brought about this story forward. What were your first thoughts when you saw the advertisement or the ad film? Oh, I totally loved it. It's a beautiful campaign, it's a beautiful ad, and all thanks to Gillette for promoting this campaign and ensuring this whole world knows about Jyoti and Naya. Their story is beautiful and very encouraging. In fact, it's a great movement. It's an empowerment for all the girls to think beyond stereotypes. And this is what the world should be doing this. This is should be the thought process. And bahut hi beautiful campaign hai, bahut hi beautiful ad hai. In fact, maine jitne jo hamare hairdressing group hai, jinko bhi maine wo campaign share kiya, jo ad kiya, they were feeling so, they were taking so much of pride in them. कि इस तरह की लड़कियों को जिनका एनकरेज करना चाहिए उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर शेयर किए वो ऐड और सबको इतना अच्छा लगा आप दोनों जिस तरह से आप कर रहे हो इट वाज वेरी इमोशनल आल्सो इनफैक्ट जिनकी लड़कियां हैं वो खुद चाहेंगे कि उनको इस फील्ड में डाला जाए और ब्लेड को हाथ मिले और जिस तरह से आप कर रहे हो मुझे बहुत खुशी होगी कि आप मेरा भी शेव करोगे तो सीरियसली इट्स अ ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल ऐड Thank you so much. Well, अब बारी है to actually indulge in a little chit chat with our real life heroes. हमारे बीच मौजूद है ज्योति और नेहा. So firstly, आपको कैसे लग रहा है मुंबई में आकर यहाँ पे कैसे लग रहा है आपको हाँ बोलिए अच्छा लग रहा है या बहुत अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा है मान लीजिए 5 साल पहले हम सोचे थे नहीं कि मतलब हमसे इतना बड़े-बड़े लोग से मुलाकात होगी यार एक बार जोरदार तालियां हो जाए यार कैमरास को जरा सेपरेटली रख के इस इमोशन के लिए तालियां हो जाए बहुत बहुत अच्छी बात है तो एक एक सिंपल सा सवाल है जब आपको पता चला कि आपके पिताजी को पैरालिसिस अटैक हुआ तो आप दोनों में से किसने ये ठान ली कि भाई हम अपने पिताजी का सलून चलाएंगे तो आप दोनों में से वो जिद्दी वाला कौन था कि भाई हम चलाएंगे अपने पिताजी का सलून हम तो छोटे हैं बड़ी हैं वो तो है तो आप हाँ तो आप जरा बताइए आपके आपके माइंड में एक्चुअली क्या जा रहा था जब ये इंसिडेंट हुआ और आपने कैसे सोचा कि आप पिताजी का सलून चलाएंगे हमने सोचा कि पिताजी को नाम ऊंचा करेंगे हमने ठान लिया था कि हम काम करेंगे तो करेंगे हमने ये नहीं सोचा कि लड़की एक लड़के जेंट्स पार्लर चलाएंगे तो चलाएंगे सोच लिए थे तो जब आप ये सलून चला रहे थे या कंटिन्यू कर रहे थे तब आपको कोई कठिनाइयां महसूस हुई यानी आप दो लड़कियां हैं और आप एक बार्बर शॉप चला रहे हैं तो कोई कठिनाइयां या कोई हार्डशिप जो आपने महसूस किया होगा कुछ हुआ था कुछ नहीं हुआ था कुछ भी नहीं एकदम आपके गांव वालों ने भी आपको सपोर्ट किया नहीं गांव वाले पहले तो बहुत गलत सोचते थे जी लड़के जैसे वो कपड़े पहनते थे छोटा छोटा बाहर रखते थे और अपना काम करने थे तो फिर उसके बाद कई सालों बाद जैसे आपने अपना पैसा कमाया और फैमिली को सपोर्ट किया तभी गांव वालों ने भी सपोर्ट करना शुरू किया जी आई थिंक दैट्स अ स्टोरी ऑफ इंस्पिरेशन लेडीज जनरल इतना जोरदार है आप जितना परसिस्टिंग हो आप दुनिया को भी उसी तरह से चेंज कर सकते हैं तो भाई अभी आपके बाजू में एक है बहुत ही मशहूर कलाकार हमारे वन ऑफ द वेरी वेरी रेनाउंड एक्टर्स हमारे इंडियन फिल्म इंडस्ट्री बॉलीवुड से और एक तरफ है इंडिया के टॉप हेयर स्टाइलिस्ट मैं आपसे एक बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन पूछूंगी आपके फेवरेट एक्टर कौन है फरहान जी सॉरी मैं यहां पर बैठा हूं कुछ और कह भी नहीं सकता बट दैट वाज नॉट प्लग इन सो दैट्स अ नेचुरल और आपका फेवरेट हेयर स्टाइलिस्ट फेवरेट सैलून आलिम आकर जी राइट ओके यू मे बी हैव इट Wonderful, wonderful. Okay, so here's what we're gonna do. I think, sir, आपने बोला था कि it is your wish also to have a little shave from them. Yes. So Neha and Jyoti, क्या आप तैयार हो? जी. कि आलम भाई को जरा हम भी दिखाएं. जी. अपने shave का जलवा. जी. Yes. क्या आप तैयार हैं? Yes. नहीं लग रहा. One more time. क्या आप तैयार हैं? Yes. Yes. कब देखने को मिलेगा? Exactly. Live यहाँ पे देखने को मिलेगा. Top stylist को shave किया जा रहा है. Okay. So here's what we're gonna do.
सर का शिव किया जा रहा है जिलेट से, और जिस तरह से मैंने कहा कि ब्लेड से किसी की जान भी जा सकती है और कोई बहुत हैंडसम भी लग सकता है तो ये बहुत तो परांदर को ज्योति और नेहा पे पूरा भरोसा है। अरे क्या यार, ए अरे सर ए भाई तू रेड वाला थोड़ा पीछे ले यार, कीजिए कीजिए थोड़ा एक्शन एक्शन दादा तुम पीछे जाओ साइड ला लागेल सुनील भाई तन्ना अरे ऊपर आओ तुम अरे कुछ मत बोलो यार दादा एक्सक्यूज मी थोड़ा थैंक यू बस हो गया डन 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 बस फिनिश फिनिश चलो बस थैंक यू थैंक यू चलो चलो एक फोटो चलो अरे क्या हुआ ब्लू वाला माइक को दो नंबर ब्लू वाला माइक देना सही कैसे होता है आप देखेंगे गलत शेप कैसे वो रेड वाला है जो कह रहे थे कि खूबसूरत भी हो सकता है और डेंजर भी हो सकता है खूबसूरत हो गया डेंजर की ब्लेड लगाइए इस वाला ब्लेड चाहिए इसे हाँ हाँ कितने शेप होते हैं कस्टमर आने के उसका नहीं नहीं आते हैं बीस माने नहीं ऊपर चले तीन झूठ बोल रहा है सर
मोबाइल साथ में साथ चेयर हटा दो ओके सर ओके भाई अभी फोटो अपॉर्चुनिटी होने वाली है दोस्तों जिलेट इनफैक्ट इज पार्टनरिंग टू हेल्प एंड सपोर्ट Also renovate the entire salon. दादा पीछे आ जाओ ना थोड़ा. Free supply of the shaving products for Neha and for Jyoti. चल हाँ वही चल रहा है मिलेगा नहीं कहाँ वहाँ ना अरे हाथ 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 मत दिखाओ तू वो सीखते हैं जो पहले आलिम ने कहा बिल्कुल सही बात है कि बच्चे जो हैं वो वही करते हैं और वही नकल करते हैं जो वो देखते हैं कि उनके इर्द गिर्द जो हो रहा है जो अपने आपके माँ बाप करते हैं या जो फैमिली में आपके रिश्तेदार हैं तो अगर वो देखते हैं कि जो जो बड़े हैं वो लड़कियों को और लड़कों को बिल्कुल एक ही दर्जा दे रहे हैं एक ही तरह से उनका सलूक हो रहा है तो जब वो बड़े होंगे तो वो भी बिल्कुल वैसा ही बिहेव करेंगे तो ये ऐड एक कदम उसी डायरेक्शन में है कि जब आप देखते हैं तो आपको एक प्रेरणा मिलती है कि मैं भी इस स्टोरी से मैं इंस्पायर होता हूँ और मुझे प्रेरणा मिलती है कि मैं भी जब सोचूं कि अगर मेरी बेटी हो या एक लड़का हो तो मैं उनके साथ किस तरह से पेश आऊँ तो इट्स वेरी वेरी इंस्पिरेशनल और मुझे लगा है कि लाइक आई सेड इट्स अ स्टेप इन द राइट डायरेक्शन Alim, I think I would want you also to share quickly on the fact that this ad film on shaving stereotypes, how it is actually inspiring the future generation to not have any kind of gender discrimination. जिस तरह से फरहान सर ने कहा मेरे आपके सवाल का मेरे जवाब भी उन्होंने दे दिया है कि हमारे प्रोफेशन में मोस्टली ये होता है कि यू नो स्पेशली बाबर्स ये लड़कियां नहीं होती लड़के होते हैं और माँ बाप बहुत यू नो जो लड़कियां इस प्रोफेशन में जाती हैं या करना चाहती हैं उसको बहुत नीचा देखते हैं और सोचते हैं कि इनकी अगर ये काम करेगी तो यू नो जैसे इन्होंने भी कहा कि इनको काफ़ी कठिनाइयाँ पेश करनी आई इनको पहले अपने छोटे बाल करने पड़े और यू नो ऐसा दिखाना पड़ा कि वो लड़के हैं एम आई राइट ऐसा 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 करना पड़ा आपको तो मैं यही अपने लोगों से विनती चाहूँगा कि यू नो ऐसा नहीं होना चाहिए कि उनको लड़के की वेशभूषा पहननी हो यू नो वी शुड एनकरेज ईच एंड एवरी गर्ल चाइल्ड यू नो टू बी वॉट दे वॉन्ट टू बी टू ड्रेस अप दे वे वॉन्ट टू बी एंड बी अ बाबर They don't have to dress up like a boy or you know or डर के अपनी ड्रेसिंग चेंज की जाए ये हम सबको एज ए इंडियन ये दुनिया में सबको सपोर्ट करना चाहिए हर एक लड़की को कि आप कोई भी प्रोफेशन कर रहे हो आपको जो पहनना है जैसे रहना है आप रह सको आपको पूरी फ्रीडम होनी चाहिए और ये वो कर रही हैं अभी जिस तरह से आप देख रहे हो इन्होंने चेंज किया तो ये एनकरेज इनको अपने विलेज से मिल रही है तो ये एड से बहुत सारे लोगों के सोच विचार चेंज होंगे ये इतना ब्यूटीफुल कैंपेन है जो ये कैंपेन देख रहा है वो उसके अंदर इमोशंस है उसके अंदर एक वो जो जितनी भी लड़कियों ने देखा उनको एक बहुत वो हो रहा है मतलब कि पावरफुल फील कर रहे हैं अंदर से कि वाव ये दो छोटी लड़कियों ने
जितनी भी लड़कियां सबको एक प्राउड फील कराया है कि वाह हमारी बच्ची भी कर सकती है ये, और दे आर मेकिंग गुड अमाउंट ऑफ मनी. मैंने उनसे पूछा ये हमारे सलोन से ज़्यादा नंबर्स कर रहे हैं, तो ये हमारे से ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं, तो विच इज़ रियली नाइस. और ये बहुत, क्योंकि ये एक एज होती है जो 14-15 साल की एज होती है, जो जब हम कॉलेज जाते हैं 16 साल, तो हमें पता नहीं होता हमें क्या बनना है. तो कोई एक्टर बनना चाहता है, कोई मॉडल बनना चाहता है, कोई डायरेक्टर बनना चाहता है. तो ये एज में इन्होंने अपना करियर बनाया है. दे हैव बिकम लाइक एन एंटरप्रेन्योर, दे आर मेकिंग गुड अमाउंट ऑफ मनी, दे आर रनिंग द होल फैमिली छोटी एज में. तो दे नीड ऑल द अप्लॉज, यू नो, इट्स अ ब्रिलियंट थिंग व्हाट दे आर डूइंग. Right. I mean, it's eventually just coming down to gender stereotypes, to role playing. This is how it traditionally has always been, that there are certain roles that only men can fill and certain roles only women can fill. For a long time, we had it with pilots. For a long time, we had it with many different things. But it takes a few examples to change that mindset, you know, and it's very, very important. See, cities are still maybe a little bit more open-minded where they can, but when it starts changing in the heartland, you know, where it starts changing in a place where traditionally the roots are very, very different, culture is very different. When somebody defies what is considered the norm, at times the repercussion can be a lot harsher. So in an environment like that, for a family like theirs, for a father like theirs, to say, please come, follow up on what it is that my family has been doing for generations. They are one of 7 daughters, you know, so they are 2 and 3. And they decided that because he fell sick and he couldn't shave anymore, he couldn't shave people anymore, that they would step in and keep the family business going and keep the family fed. And eventually, the villagers came around, the entire village came around to recognizing that it's about the effort, it's about the heart, you know, and it doesn't matter whether they're girls or they're boys. So that's really what it is. It just takes a few examples to change that mindset. I just got shaved. It was beautiful. So, no. Yeah. Well, yeah, everything takes a little bit of adjustment. And eventually, when somebody will see and when people will start talking that, oh, I've got such a good shave today and I'm feeling absolutely fine and nothing's happened to me, you know, people will go. You know, so that's all it takes, because we get used to what it always is like. You know, like, aisa hi hota hai. So, we are used to that aisa hi hota hai. And when anything changes within that, there is a certain uneasiness, there is a certain, you know, like, I don't think this is right. But it takes a matter of time for you to get used to it when nothing goes wrong. And everything seems like, acha, I mean, aise bhi ho sakta hai, why can't it be like this? So that's really what it is. So I just feel that it's just defying norms. And when you defy norms, you'll get the result. Does that inspiring tale render itself to a movie script that perhaps you would like to produce and direct? Well, you know, we always end up too many steps far ahead when it comes to this stuff. They have made a movie, which is what I watched and got very moved by. You know, it doesn't necessarily have to be a feature film. It's a short film. It's very, very effective. Gillette has done a wonderful job of presenting their story with the right emotion behind it and the right messaging behind it. And that is what is important. It's not important whether it's a feature, it's a TVC, it's a short film. It doesn't matter. Communication is important, and what the messaging is what is important. Malik, my question is to you. Yes. Definitely, we in our salon, we are going to train both of them. So I'm going to sponsor them the whole education in hairdressing. So they're going to stay with us, learn all the tricks of hairdressing. So maybe beyond what they're doing, they'll get to learn that. And also we've got a group of hairdressers in our own fraternity. They all have agreed to help them, whatever they want, what kind of education they need, if we can make them travel abroad for further education in hairdressing, we'll do that. We all are very united on this term, that we'll sponsor these 2 girls to become the iconic hairdresser of our country. Everyone, we do that. It's for all the girls. It's not like whoever comes to us, any girl. Okay, there are very few genders in this world. So girl, male, female, it's not like you have to. But if anybody needs any kind of help, we are always there. We're always there. Let's take some more questions. Or anybody wants a mic?
याद है जब पहली बार आपने सबसे पहला शेयर किया था तो कैसे क्या कैसा लगा था आपको? अच्छा लगा था नहीं लेकिन डरे थे आप कि क्या था मतलब जब ब्लेड आपने हाथ में लिया कि ब्लेड बहुत रिस्की चीज होती है जी. तो किसी की जान भी जा सकती है जैसे और बहुत हैंडसम भी लग सकते हैं आप नर्वस थे बनाने में तो थोड़ा मैं काटा था फिर बाद में फिर धीरे धीरे सही हो गया हाथ भी साफ हो गया शेव होने के बाद लोग हैंडसम लगने लगे आपको कैसा लगा एकदम हैंडसम अच्छा ये बताइए सबसे स्टाइलिश हेयर कट क्या दिया जिसमें बनवा के देखिए उसमें एक्सपर्ट है बना देंगे आपके लिए कॉन्फिडेंस उतना हम लोग तो एक्टर है नहीं अभी आलिम आदमी सीखेंगे तो पूरा एक्टर हो जाएंगे हम लोग फरहान ऐसी खबरें आ रही हैं कि आप और सलमान एक मूवी में कोलैबोरेट करने वाले हैं इस बात में कितनी सच्चाई है Actually, we are meant to shave together. That's all it was. सर उसके बारे में जेन्युइनली में हम लोग बैठ के आराम से बातें करेंगे यहाँ पर ये दो लड़कियाँ मतलब बहुत दूर से आई हैं ये मौका जो है ये जो लाइमलाइट है उन पे होना चाहिए तो कुछ सवाल अगर आप और इनसे पूछना चाहेंगे तो आई थिंक दैट वुड बी नाइस अच्छा लग रहा है सोच क्या थी आपकी जब यहाँ पर आ रही थी सोच तो बहुत थी मान लीजिए कभी बाहर गए नहीं है आज यहाँ पर आने देखे हैं तो बहुत अच्छा लगा हमको और क्या सीखना चाहते हो और क्या अच्छा कुछ करना चाहते हो जिस तरह से भी आपने बताया कि आप अभी वहाँ तक नहीं पहुँचे उतना कुछ नहीं आता है तो आप आगे सीखने की कोशिश करना चाहते कि आप और भी कुछ अच्छा कर सके और लोगों के बीच जा सके और अच्छा सीखना चाहते हैं और लोग को बीच में भी जाना चाहते हैं अच्छा लगा उनको भी सिखा देंगे जी आप सीखना चाहेंगे आप किसका शेव करना चाहोगे यहाँ पर सबका कर देंगे सबका शेव करेंगे Thank you.